ओए लाडले, इधर क्या कर रहा है? भाई बारिश के मजे ले रहा हूँ। आज तो पूरी बारिश झमाझम हो रही है। देख दिखाता हूँ उधर, चारों तरफ बारिश देख, चारों तरफ बारिश पूरी झमाझम हो रही है। फुल लुत्फ उठा रहा हूँ। घड़ी के 1 बज रही है, रात की 1 बजे, और माहौल देख, माहौल दिखा सकता हूँ, माहौल देख। तो भाई रात के 1 बज रही है, तो आपको घर पे नहीं जाना? घर जाऊँगा, बस ये बारिश रुकेगी फिर। एक बार गीला हो गया हूँ, अब थोड़ा रेस्ट कर रहा हूँ, निकलूँगा फिर। तू चलेगा? चलेगा ना भाई, 8 बजने वाली है।